मेरा तो एक सपना है बेटा कि तू पढ़ लिख कर बहुत बड़ा आदमी बने, मेरी तरह। ये तेरा बाप तो है ना छोटी सी दुकान का मालिक है, लेकिन तू बहुत बड़ी कंपनी का मालिक बने हैं। हाँ, टप्पू बेटा पढ़ेगा ना तो बहुत बड़ा आदमी बनेगा, और नहीं पढ़ेगा तो भी बहुत बड़ा आदमी बनेगा, लेकिन काम में नहीं, वजन में, तुम्हारे पापा की तरह।